वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, बरस। मैं हाँ तुहाडी होस्ट नीलम कौर। मैं टीवी 84 दे सारे दर्शकों ते श्रोतियां नूं जी हाँ कहिंदी हाँ, प्रोग्राम सचो सच विच जिहड़े इस प्रोग्राम नाल देशां विदेशां तों जुड़ चुके ने। खालिस्तान अफेयर सेंटर दे संचालक डॉक्टर अमरजीत सिंह जी रोजाना ही तरह स्टूडियो विच मेरे नाल शामिल ने। आओ उहनां नाल गल्लबात करके अज दे अहम इशूज उपर उहनां तों उहनां दा तजिया जानदे हां। जी डॉक्टर साहब, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। हाँ जी नीलम कौर जी, तुहानू भी ते दुनिया भर च बैठे साडे बहुत ही प्यारे सोहणे सूझवान दर्शकां नू भी वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह, ते साडे मुसलमान भैणां भरावां नू अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब जी, आनू प्रोग्राम सचो सच विच बहुत शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, अज 30 जुलाई 2020 15 सावन नानकशाही संबंध 552 ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਵਿਊਅਰਸ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਇਨਸਾਫ ਤੇ ਪੈਰਾ ਦਿੰਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਚੈਨਲ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਪੈਕਟਰਮ ਕੇਬਲ, ਆਰਸੀਐਨ ਕੇਬਲ, ਬੈਲਫਾਬ ਕੇਬਲ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ, ਰੋਕੂ, ਜਾਦੂ ਬਾਕਸ, ਸ਼ਾਵਾ, ਫੇਸਬੁੱਕ, ਟੀਵੀ 84 ਦੀ ਐਪ ਰਾਹੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਸਟ੍ਰੀਮਿੰਗ ਐਂਡ ਆਈਪੀ ਬਾਕਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ 84 ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵਿਊਅਰਸ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ 84 ਨਾਲ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਨਾਲ ਫੇਸਬੁੱਕ ਰਾਹੀਂ ਜੁੜੇ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰੋ। ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ 84 ਦੀ ਐਪ ਨੂੰ ਐਂਡਰੋਇਡ ਐਂਡ ਐਪ ਸਟੋਰ ਤੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਜੋ ਟੀਵੀ 84 ਦੀ ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 24 hours ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵਿਊਅਰਸ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਭ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਭੈਣਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀਰ ਭੈਣ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰਾਹੀਂ ਜੁੜੇ ਨੇ ਟੀਵੀ 84 ਵੱਲੋਂ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਈਦ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਈਦ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਬੜੇ ਹੀ ਚਾਵਾਂ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਤੇ ਖੇੜਿਆਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰੇ। ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਅਹਿਮ ਇਸ਼ੂ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਊਅਰਸ, 5 ਅਗਸਤ ਦਾ ਜੋ ਦਿਨ ਹੈ ਉਹ ਨੇੜੇ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ 1 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਰਤੀ ਹਾਕਮਾਂ ਨੇ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਹੈ ਉਸਦਾ ਜੋ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਟਸ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਟੇਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਹੀ ਮਿਟਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਔਰ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਜੋ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਧੱਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਸੋ ਹੁਣ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਖਿਲਾਫ ਜੋ ਨਫ਼ਰਤ ਦੀ ਇਸ ਸਿਆਸਤ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਬਰੀ ਮਸੀਤ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਰਾਮ ਮੰਦਰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਜੋ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਉਹ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਸੋਰੀ ਉਹ 5 ਅਗਸਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੀ ਚੁਣਿਆ ਹੈ ਔਰ ਮੀਡੀਆ ਵਿੱਚ ਖਬਰਾਂ ਲਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਜੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦੀ ਜੋ ਕਾਰਵਾਈ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਪਰ ਇਉਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਭ ਭਾਰਤੀ ਖੁਫੀਆ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਕਰੋਨਾ ਅਪਡੇਟ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਜਾਣਾਂਗੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ। ਦੇਖਣ ਸੁਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਹੈ? ਦੇਖੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਸਬ ਕੰਟੀਨੈਂਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਵੇਰ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ ਔਰ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਮਨਾਈ ਜਾਣੀ ਹੈ ਈਦ ਉਲ ਅਧਾ। ਅਧਾ ਅਰਬੀ ਦਾ ਲਫਜ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੁਰਬਾਨੀ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਬਰੀਫ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣਾ ਆਪਾ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਬੰਦਾ ਸਮਝ ਕੇ ਉਸ ਦੀ ਬੰਦੀ ਨੂੰ ਕਬੂਲਣ, ਹੁਕਮ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਰੱਬ ਦੀ ਉਸ ਦੀ ਬੰਦੀ ਕਬੂਲਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਭਾਵਨਾ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਯਹੂਦੀ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਜੁੜਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਸਲਾਮ 'ਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਅਬਰਾਹਮ ਜਿਹੜੇ ਜੂਇਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਓਲਡ ਟੈਸਟਾਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨਸ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਏ ਆਈ ਨਾਲ ਸਪੈਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇਸਮਾਇਲ ਜਿਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਰੱਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰੀਮ 'ਚ ਆ ਕੇ ਡਿਵਾਈਨ ਔਰ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇਸ ਦੇ ਅੱਡ ਅੱਡ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਵੇਰੀਏਸ਼ਨਸ ਨੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਬ ਆਇਆ ਕਿ ਵੀ ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਿਆਰੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅਹਿਲਿਆ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਿਆਰਾ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹੀ ਰੱਬ ਦੀ ਉਸ ਰਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਰੱਬ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਬੂਲਿਆ ਉਸ ਜਿਹੜੀ ਟੋਟਲ ਸਰੈਂਡਰ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਸੀ
और उसका बेटा तो महफूज रहा पर उसकी थान के उत्ते एक बकरा जड़ा उसनू जिबा करन दा जां कुरबान करन दा उसनू हुकम जड़ा अब्राहम रब ने दिता। सो जाहिर है उस तो दी शुरुआत हुंदी है और इस्लाम ने भी जदों असी बहुत बार साढ़े आम पंजाबी दो ईदां दा जिक्र हुंदा है, एक ईद उल फितर है जिहड़ी जाहिर है कि जिहड़ी रमजान दे महीने रोजे और अखीरला दिन हुंदा है, ये उहदे नाल जिहड़ा डायरैक्ट इस्लाम का संबंध है क्योंकि ये वो महीना है जिसनू कुरान जिहड़ा आसमानी किताब है उसनू वो नाजल हुंदा है हज़रत साहब ते मुहम्मद साहब ते, और ये डिफरेंट जिहड़े दिन ने सवेर तो शाम तक जिहड़ा रोज़ा है और इसनू रमज़ान का महीना कहंदे ने और फाइनल डे जिहड़ा है ईद उल फितर करके, और फितर बारे भी मैं देख रहा सी कि भी ये इसकी इस लफज दिया भी कई इंटरप्रिटेशन ने पर एक मुख तौर पर है कि जिथे कुदरती रब दा दी ओरिजिनैलिटी हर जन्म लैण वाला बच्चा बच्ची वो इस इनोसेंस दे नाल उस कुदरती रबी गुणा दे नाल जिहड़ा है वो पैदा हुंदा है। सो जाहिर है कि यह सारा रमज़ान का महीना प्यूरीफिकेशन का महीना है जिथे कि तुसी अपने अंदर सवेर तो शाम तक अल्लाह ताला दी इबादत दे विच अपने अंदरली खोट अपने अंदरलियाँ इंप्योरिटीज़ अपने अंदरले विकार और जिथे शैतान दियाँ करतूतां उन्हां तों अपने आप नूं धोंदे हो रब दी याद दे नाल, और यह ईद उल अदा ये रब दे रस्ते ते सब कुछ कुरबान करन दी भावना नाल जुड़िया होया और इसका जिहड़ा कॉन्टेक्सट है असीं देखदे हां कि कल्ला अपना आपा कुरबान करन दा नहीं, जदों असीं खालक खलक खलक मैं खालक पूर रहो सब थाई कहंदे हां तां इहदे च यह है कि जिहड़ा भी जानवर सैक्रीफाइस किया जाता है जिस दे विच बकरा भी है ऊंट भी है गां भी है जां होर जिथे जिहदी अवेलेबिलिटी है उसका जिहड़ा उस जिहड़ा सैक्रीफाइस किया होया जां कुरबान किया होया मीट है जानवर का उसनू तीन हिस्सों के विच वंडना है और सब तो वड्डा हिस्सा जिहड़ा है वह गरीबां दे लई है जिहड़े लोड़वंद ने, फिर दूसरा हिस्सा रिश्तेदारां दे लई है, फिर तीसरा तुहाडे अपने कंजम्पशन लई। सो जाहिर है कि बहुत वार कुछ चीज़ां वक्त पा के एक रिचुअल जां रसम बन जांदियां ने और उन्हां दे नाल जिहड़ी जुड़ी हुई भावना हुंदी है। सो इसका जदों मैं इसनू एक देखदा एक सिख दे नाते तो ये वो गिविंग फीलिंग है कि भी जे दो हिस्से दूसरियां लई ने एक गरीबां लई एक तुहाडे दूसरे परिवार वड्डी फैमिली लई जां रिश्तेदारां लई ते इहदा मतलब यह है कि भी तुहाडे अंदर वो गिविंग फीलिंग होए कि तुसी दूसरे की भुख भी महसूस करो उन्हां दी लोड़ भी महसूस करो और अपने नालों भी ज़्यादा तरजीह दिओ कि तुसी दूसरियां दे काम आने। सो बेशक इन्हां दे जिहड़े डे तां इस ईद दे भी ईद उल अदा दे भी वेरी करदे ने क्योंकि चंद्रमा दे इस्लामिक वर्ल्ड दे विच अज भी ल्यूनर कैलेंडर ही मनिया जांदा है और ल्यूनर चंद्रमा जिहड़ा है उसकी कला वधदी घटदी है जिवें असीं अक्सर जिक्र करदे हां कि 15 दिन उसका वधा हुंदा है जिस दे फाइनल डे दे उत्ते पूर्णमाशी असीं कहंदे हां जिस नूं 14वीं का चांद जिहदे नाल जोड़िया जांदा है कि फुल मून हुंदा है, फिर वह घटदा है और उहदे लई लफ्ज़ असीं अमावस जां सादा पंजाबी च मस्या कहा जाता है। सो जाहिर है कि क्योंकि ग्लोब का घूमना धरती का सूरज के दुआले चंद्रमा का धरती के दुआले सो अड अड दुनिया के हिस्सों के जिहड़ा चंद्रमा है अड अड टाइम्स के उत्ते स्पॉट किया जाता है और अजे भी जिहड़ी नेकेड आई दे नाल देखण दा बेशक साइंटिफिक कई चीज़ा ने जिन्हां नाल तुसीं देख सकते हो पर अजे भी उन्हां दे बहुते दुनिया के इस नूं अपने जिहड़ा रस्मी तौर दे उत्ते रवायती तौर पर जिहड़ा अंदाज है कि जिन जिथे जिथे देखिया। सो इसलिए वेरी करती है ईद, कई बार ये दो तो तीन दिन तक स्प्रैड आउट हुंदी है पर असी बिफोर ही अपने मुसलमान भैणां भरावां नूं दुनिया च जिथे जिथे भी
वसदे ने साडे TV84 दे नाल जुड़े हुए ने और असीं उन्हां दी खुशी शरीक हुंदे हां। ईद लफ़ज़ अरबी दा है जिस दा मतलब फेस्टिविटी है और आम साडी ज़बान च वी जदों किसे नूं कोई खास चीज मिल जाए असीं कहिंदे भाई तेरी तां ईद हो गई। सो इस सारे नूं असीं समझदे हां कि इह जिथे रब दी शुक्रगुजारी है और इस बार COVID-19 दे चलदे हैं बेशक नाम सीतां दे विच इकट्ठ वड्डे होने ने और जिवें असी हज दे हवाले नाल भी देख रहे सी कि भी ऐतकी बहुत थोड़ी गिणती सिर्फ सऊदी अरेबिया दे सिटीजन वो भी बड़ियां इंस्ट्रक्शन किन्ने मीटर दूर खड़े ने और उन्हों मॉनिटर कर रहे ने सिंबॉलिक। सो बहुत सारिया थावां ते सिंबॉलिक है और ये ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है जो अज ही किसी वीर नाल गल हो रही सी कि गुरद्वारा साहबान दे विच संगत जड़ी है बेशक कले कले आंदे ने पर नंबर घट रहे है बहुत सारे थावां दे उत्ते इस नूं लै के चिंता भी है। ते मैं ये सोचदा हां भी ये क्योंकि जो कुछ भी वापरदा है अल्टीमेटली रब दे हुक्म दे विच हुंदा है और रब दा ये सुनेहा भी हुंदा है कि असीं उहनूं कौन सुणदा है। इस बारे जिवें गुरु नानक साहब दा एक था फरमान है कि सदड़ा सुणीजै भाई जे को बह अलाए। हुण ओह जिहड़ा अलाणा है कहना है सदा तां आ रहा है चार चफेरे फिजा दे विच रब तां जिहड़ा है उसने उसका हुक्म तां चत्ते पैर है उसकी कुदरत भी उसके हुक्म दे विच है पर बहुत बार असी इन्ने मगरूर हो जाने हैं दुनियादारी दे विच ऐशो इशरत दे विच जिहनूं असी अपनी जिम्मेवारी कह के जिस दे विच फस जाने हैं। जिस बारे गुरु साहब ने फरमाया पलच पलच सगली मुई झूठे धंधे मोह नहीं बहुत वारी है जिहड़े झूठे धंधे ते मोह दी दुनिया है इन्हें सानू फसाया होया और इस वार था COVID-19 ने भी याद दहानी करवा रहा है भी हकीकत की है साडी औकात की है किन्नी क असी उस कादर दे बराबर ताकत रखदे हैं जिहड़ा बहुत वारी मनुख अपने साइंस दे बलबूते ते जां दूसरियां ताकतां दे बलबूते ते असी समझदे हैं कि भाई असी बहुत पावरफुल हो गए और दूसरा कि अल्टीमेटली असी एक दूसरे नाल जुड़े हुए हैं। इस गल दा ध्यान रहे बेशक रब दी दरगाह च अपना हिसाब किताब हर एक ने आपो अपना देना है लेकिन इस धरती दे उत्ते साडी कलेक्टिविटी है कल्ली इंसानी रेस दी नहीं उसदे नाल एनिमल्स भी ने उसदे नाल प्लांट्स भी ने उहदे नाल सारी कुदरत है बेशक पत्थर पानी पहाड़ उन्होंने असी नॉन लिविंग कहते हैं कि भाई जानदार पर उन्हों की होंद भी जी है साढ़े लिए साढ़े नाल जुड़ी हुई है वो जे ग्रीनरी है हवा उहदे च ऑक्सीजन है और वो सारे नाल ही साड़ी सर्वाइवल है। सो कुल मिला के जिथे असी इन्हों फेस्टिविटीज़ नूं इस बार बड़े सबड्यूड अंदाज दे विच मना रहे उत्थे जिहड़ा रब दे नाल जुड़न लई तां कोई बहुत वड्डे वड्डे शमियाने नहीं चाहिए जां कोई वड़े वड़े जड़े ने वो पार्कां दी लोड़ नहीं है वो तां तुहाडे अंदर बैठा है ते उस नूं जड़ा अंदर झाक के देखिए और उसका शुकराना करिए कि जिस रब ने सानू इना कुछ दिता है सारे साडे इस्लामिक जगत नूं बहुत बहुत मुबारक। हुण गल्लां तां कई करन नूं जी करदा है पर एक बार जदों तुसीं रूहानियत दे प्रभाव च चले जांदे हो तां फिर बाकी गल्लां फिक्कियां लगण लग जांदियां ने। पर साढ़े कल दे प्रोग्राम दे उत्ते साढ़े दर्शकों का बहुत जबरदस्त पॉजिटिव जिहड़ा फीडबैक है और बहुत सारे ने अपने अपने अंदाज दे जुमले भी लिखे ने भेजे ने उन्हां च कुछ कहण वाले ने कुछ नहीं ने पर जिहड़े दो तीन सामने ने एक ने कहा भी रफेल भी कहने होने ने भी किदां दे घटिया बंदियां दे हत्थी चढ़ गए और हालां उन्हां दीआं तुसीं खबरां देखो अंबाला च उतरे राफेल पानी दिया बुछाड़ा नाल दित्ती सलामी भारतीय हवाई सेना दी ताकत होई चुगणी उन्हें चार गुणा इहदा मतलब है कि अजे तां पंज पहुंचे ने पहला इन्हां कोल की सी एक सी चार गुणा हो गया और मोदी ने भी कहा कि जी जिवें कोई बहुत वड्डा यज्ञ हवन हुंदा है और इस सारे दी सारे नूं वधाई ये वो तो वैसे साडे पंजाबी अंदाज वालियां ने दो जिहड़ियां ने लिखतां जिहड़े अखाण ने वो लिख के भेजे
एक ने तो कहा कि भी छड़िया के घर मोरनी आ गई तो कले कले ने चाच ओदा एक एक खंभ पुटना शुरू किया मेरी मोरनी मेरी मोरनी वो कहते मोरनी गंजी भी कर दिती मरण कंडे कर दिता है। पर दूसरा जरा थोड़ा जा है तो रस्टिक है और ये किसी न मैं समझदा भी इंसान के नाते तो कोई मर्द है औरत है ट्रांसजेंडर है जे इस तरह लफज खुसरा साड़ी जबान दे विच क्या जांदा है सारी रब दी क्रिएशन है। पर गल समझाण दे लई जेड़ा है कि भाई जे खुसरियां दे घर बच्चा आ गया जम्मिया या पता नहीं नहीं है पर बहुत वारी जम्मिया ही कहा जांदा है तो उन्हें चुम चुम ही मारता चुम चुम मारता मतलब यह है कि भी जिवें किसी चीज नूं जो तुसीं देखिया नहीं हुंदा जां पता नहीं इन्हां नूं है तो यह सारा इन्हों का पी आर है अपने लोगों लिए इनर कंजम्पशन लिए और इस दे उत्ते साडे बहुत ही प्यारे दर्शक ने उन्होंने सानू लिखत भी लिखी है कि भी ये जिहड़ा सारा ही और एक आर्टिकल का उन्होंने हवाला दिता है कि ज चीन ने एक्ट करन तो पहला जिस किस्म का झूठ इन्होंने परोसया हर एक मौके पर उन्होंने पुलवामा की गल की बालाकोट की की उस तो पहले डिफरेंटली कि किवें उन्होंने देखा भी हर झूठ नूं ये अपनी विक्टरी च बदलते ने कि चीन ने भी अपना काम किया उन्होंने ये सी कि भी इन्होंने जो इन्हों का सुभाव बन चुका है इनू भी ये विक्टरी च बदलणगे और उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक साबित तो होया जदों मोदी ने कहा ना कोई आया ना किसी ने कोई थान ली ना और दूसरा होया और भी इन्होंने मरे उन्होंने कहा जी उन्होंने 100 मारे फिर 140 करते और फिर कहा जी असी बहुत बहादरी उन्होंने बहादरी के सोले और उन्होंने सुधारण क्या उन्होंने कहा जी उन्होंने भी कले मारे नहीं 10 कहंदा फड़े भी जो उन्होंने 48 या 72 घंटे बाद मोड़े कि भी जे ये हमलावर होके उन्होंने उत्ते हावी होए होंगे उन्होंने मारे होंगे फिर उन्होंने प्रिजनर इन्होंने को होने से कॉमन सेंस है लेकिन क्योंकि जो तुम झूठ बोलते बोलते उस पद्धर ते पहुंच जाते हो कि तुहानू फिर हर गल नू ठीक साबित करन दे लई जिहड़ा है वह कोई होर झूठ की लोड़ पैंदी एवें थोड़ी सियाने कहंदे ने कि भाई एक झूठ नू लुकाउण लई 100 झूठ बोलने पैंदे ने ते इह तां है ही किंग ऑफ द लाइज झूठा झूठियां दा बादशाह। सो जाहिर है कि इस सारे दे विच एक पार्ट जिहड़ा कल दे प्रोग्राम दे हवाले नाल इक साडे वीर ने सानू रिमाइंड भी करवाया देखो कई चीज़ा जदों मैं कहना भी मेरे लिए भी एक सीखण का मौका है और मैं बहुत कुछ अपने दर्शकों को सीखना अक्सर असी अखाण इस्तेमाल करते हैं क्योंकि जदों उस के वैन द रूम वॉज बर्निंग नीरो वॉज प्लेइंग द फ्लूट हूँ क्योंकि क्योंकि बहुत वारी दा असी पंजाबी जा हिंदी जा उर्दू वर्शन है कि रोम जल रहा था और नीरू बंसरी बजा रहा था लेकिन एक साडे वीर ने विद ऑल ह्यूमिलिटी जड़ा है उन्होंने कहा कि भी जड़ी एक्सप्रेशन है व्हेन द रोम वाज बर्निंग नीरो वाज प्लेइंग ऑन द फिडल हुण फिडल जड़ा है जदों तुसी उन्हों देखदे हो वह सारंगी है सारंगी साज है और जाहिर है मैनूं लगदा है भी मैं बंसरी की खोज तो नहीं की जिन्हों वंजली कहंदे ने साडे रांझे दे नाल वंजली जुड़ी हुई है पर हो सकता है ये साडिया ने ही देसियां ने बांस दे विच मोरियां करके बनाई होए जे रोमन एम्पायर जां दूजियां दा तां वह होना नहीं है तो उत्थे सारंगी का उस लैवल का फिडल का कॉन्सैप्ट नहीं सी तां नीरो बंसरी बजा रहा था सो उन्होंने ओरिजिनल जिहड़ी है कि भी एक्सप्रैशन जिहड़ा है वह ऑन द फिडल है जिहड़ा नॉट फ्लूट। सो मैं उन्हां दा भी शुक्रिया अदा कर दे एक साडे वीर ने जिवें ची गुवेरा दे हवाले नाल जदों असी उमर मुख्तार रेवोल्यूशनरी दी गल कीती तो मैं कहा कि भी जिहड़े जिवें चे गुवेरा उन्हां दे अर्जेंटीना दे जंगलां च लड़दे मारे गए अर्जेंटीना नाल उन्हां दा जन्म अर्जेंटीना च होया सी पर क्योंकि वह एक उस किस्म की रेवोल्यूशनरी स्पिरिट से अपने मुल्क तो इलावा क्यूबा च फिडाल कास्ट्रो दे नाल क्यूबा दी लिबरेशन लई उन्हां दा सेंट्रल रोल सी फिर जदों फिडाल कास्ट्रो पावर च आ गया फिर वह अपने मिशन ते निकल गया और फाइनली वह बोलीविया दे जंगलां दे विच जिहड़ा उन्हां दी जिहड़ी आ मौत हुई और उन्हां दी बोलीविया राइटिंग जिहड़ियां कोट भी हुंदियां ने वह बोलीविया तो ही है। सो मैं उन्हां दा भी शुक्रिया अदा करदा हूँ। गल असी क्योंकि मीडिया के हवाले नाल असी देख रहे हैं कि 5 अगस्त नूं लै के हुण एक तां जिहड़ी है रफेल सैलीब्रेशन हुण तां रफे भगवान रफेल जी आ गए
मंदिर में अंबाड़ा उन्हें स्थापित करता है, उसते भी स्टोरीज ने जी उन्हों का पूरा पूजा पाजा हो गई जी और बैठ गया। हूँ देखो भगवान अगों की करते हैं, भगवान की लीला हूँ जो ने दूसरा, क्योंकि जिस किस्म की चीन के सामने ह्यूमिलेशन, जिस किस्म की इकोनमी का बेड़ा गर्क, जिस किस्म का COVID-19 की हैंडलिंग फेल्योर, जिस किस्म का गवंड दे विच पूरी तरह आइसोलेशन इनकलूडिंग बंगलादेश एंड नेपाल, हुण तुसी लोकां नूं जिवें असी झूठ परोसण दी गल, कुछ तां तुसी ऐसा देना है कि उन्हां नूं इह बिल्कुल भुली जाए कि भाई हकीकत की है। सो पूरा हुण मीडिया दा जिहड़ा बैंड बाजा है और दूसरा वह वज रहा है 5 अगस्त नूं अयोध्या च शिलान्यास मोदी और जाहिर है कि कश्मीर वादी दे विच 5 अगस्त जिहड़ा ब्लैक डे है और एक साल तो जिवें कश्मीरियां नूं इवें रख्या होया जिवें कि पिंजरे दे विच जानवर हुंदे ने। ये लफ्ज़ महबूबा मुफ्ती दी डॉटर दे ने जिहड़ा एलिजा ने, एलिजिया शायद उन्हां दा नाम है, उन्होंने कल अपनी एक ट्वीट दे विच कहे सी कल या परसों। लेकिन इहदे च कोई दो रावां नहीं ने कि इह बेशक उह समझदे ने कि एक पासे भारत दे 200 मिलियन मुसलमानां च भी वह खौफ पैदा कर रहे हैं इस गल दा कि देख लो और जिस लैवल दी सैलीब्रेशन और दूजे दे नां थले कश्मीरियां नूं कि भई सानूं तां परवाह ही कोई नहीं है, बिल्कुल उत्थे तां उन्हां ने की रात तां दूजी की देनी सी, उत्थे बराबर जुल्म दी चक्की अपने पूरे जोबन दे उत्ते है, पूरे जोर नाल चल रही है। और इस दे नाल नाल क्योंकि ये देखदिआं होइआं ये कश्मीर दे लोग इस दिन नूं कोई खास तोहफा भी इन्हां नूं दे सकदे ने। सो इन्हां ने ऑलरेडी वह नैरेटिव बिल्ट करना शुरू कर दिता है कि जी पाकिस्तान की जिहड़ी ISI है वह कोई ना कोई, हुण उन्होंने देखो 5 अगस्त का दिन तो कोइनसाइड उस नाल करके चुने ही कश्मीरियां नूं होर जख्मां ते लूण भुक्कण दे लई, लेकिन 15 अगस्त भी आ रहा है। हुण पहला भी पिछले साल 5 अगस्त नूं इह आईनी गुंडागर्दी करन तो बाद मोदी ने 15 अगस्त नूं खलो के इस गल दा जिहड़ा वह क्रैडिट लिया सी कि देखो असीं जिहड़ा वो अलगाववाद खत्म कर दिता और जिहड़ा साडा BJP का प्रोमिस सी उहनूं पूरा कीता। हुण इन्हां दोनों दिनों की आड़ दे विच क्यों जी 5 अगस्त क्योंकि राम मंदिर का असी शिलान्यास करना है और 15 अगस्त तो है कि जी पाकिस्तान की ISI ने इन्ने ट्रेनड टैररिस्ट, पहला तो असी देखिया उन्हें कश्मीर के हवाले नाल गया सी जी इन्ने बैठे ने क्रॉस करन लई, हुण इन्हां दीआं खबरां प्लांट हो रही ने कि कोई वड्डा कारनामा होएगा जिहड़ा उन्हां दी एक मेन दे विच टैररिस्ट ट्रेनड बाई पाकिस्तान आर्मी कमांडोज प्लैनिंग अटैक इन जम्मू एंड कश्मीर एंड अयोध्या। हुण इह दोनों नूं उन्हां ने ओपन कर दिता, इहदा मतलब यह है भी जम्मू कश्मीर च जे कुछ वापरदा है फिर इन्हां ते इह वी आएगा भी तुहाडी मिलियन फौज उत्थे बैठी हुई है, एडमिनिस्ट्रेशन तुहाडा सिद्धे तुहाडे थल्ले है, तुहाडे तों कंट्रोल क्यों नहीं होया। सो उन्हां दीआं एजेंसियां ने उस दे लई सारे भारत नूं ही खुला रख लिया जदों इह कहिंदे ने जी देखो अयोध्या दा मामला भी क्योंकि है और इह कुछ कर सकदे ने, और इन्हां ने जिहड़ी एडवाइजरी इन्हां दीआं एजेंसियां ने दित्ती है, एडवाइजरी इह है कि अराउंड 20 तालिबान मैंबरस वर बीइंग ट्रेनड बाई पाकिस्तान आर्मी SSG in a location in Jalalabad to undertake an attack in Jammu and Kashmir after Eid ul Fitr. ke bhi eh jada hai hun eh bhi inna ne inna nu jadon tusi jhooth parosde ho eh Eid ul Fitr nahi hai, Eid ul Adha hai, aur lekin kyunki jo tusi jhooth hi unna kaha ji eh planning ho rahi hai, viyan nu trained kar ditta unna nu, however jada hai unna ne security forces jadiyan puriyan alert ne और उस दे नाल नाल है कि भी जिहड़ा पाकिस्तान आर्मी वुड फैसिलिटेट द इनफिल्ट्रेशन ऑफ 20 to 25 दीज ट्रेंड कैडर्स थ्रू इंटरनेशनल बॉर्डर एंड लाइन ऑफ कंट्रोल एंड 5 to 6 सच कैडर्स थ्रू इंडिया नेपाल बॉर्डर। हुण क्योंकि नेपाल नाल रिश्ते बिगड़े हुए ने तो उन्हों भी विच ही घड़ीस लिया कि भी जे अगे तो पाकिस्तान भी ब्लेम करते से भी तुहाडे वल्लों आंदे ने, हुण उन्हां ने फ्यूचर नेपाल नूं भी लै लेना है और उहदे च उन्होंने कहा कि भी इह जिहड़ा सिक्योरिटी एजेंसीज हैव असर्टेड दैट अटैक वुड कोइनसाइड टू मार्क द एनिवर्सरी ऑफ एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 ऑन August 5 और ड्यूरिंग द इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन August 15। टेररिस्ट अटैक्स ऑन द ओकेजन ऑफ कमेंसमेंट ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ राम मंदिर एट अयोध्या
ऑन अगस्त 5th आलसो कैन नॉट बी रूल्ड आउट। हूँ दुश्मन तो अपनी खेड के उत्ते होंगे, लेकिन मैं ये लगता है कि भी ऑलरेडी इन्होंने कुछ ना कुछ अप देयर स्लीव्स है, क्योंकि इन्हों की फेल्यूर जिन्हें मैं गिनाए ने विषय वो ही नहीं है। हूँ जो असी गुआंढ सारे देश देख रहे तो मैं लग रहा है, मैं क्या म्यांमार जिदे बेशक उन्हें ज्वाइन किया हो वन बैल्ट वन रोड इनिशिएटिव चीन दे भी करीब है, लेकिन रोहिंग्या मुसलमाना दे इशू दे उत्ते भारत फुली हमायत करता है। भारत दे विच भी जिहड़े थोड़े बहुत बेचारे रोहिंग्या ने उन्होंने भी कढ़न की प्लैनिंग सी, और इस सारे चुप भी रहे। और यह भी जाहिर है कि एक स्टेज दे उत्ते नागालैंड दे विच मणिपुर दे विच जिहड़ी लोकां दी आजादी लहर है उन्हों दबाण दे लई म्यांमार और इंडियन गवर्नमेंट इको ही पेज ते रहे ने, उन्होंने उत्थे भी उन्होंने ठिकाने जिहड़े सी ओह डिस जिहड़े अनकवर करके उन्होंने फड़ाया होया। लेकिन इस तरह लगता है भी चीन ने जिहड़ा म्यांमार कार्ड भी जिहड़ा वह खोह लिया भारत तो, और एक खबर जिहड़ी है कि भाई मणिपुर दे विच जिहड़ी इन्हां दी असाम राइफल्स है, यह बिल्कुल ट्रेंड लाइक आर्मी है भावें बॉर्डर फोर्स कहते हैं, उस दे उत्ते जिहड़ा असाम राइफल्स दे एक जिहड़ा ग्रुप सी उन्हां दा उन्हूं एम्बुश किया उन्हां दे जिहड़े आजादी घलाटीए ने, और तीन उहदे च असाम राइफल्स दे जवान मारे गए, छे जख्मी ने। और यह वाकया जिहड़ा उहदी मणिपुर की राजधानी इंफाल तो अगे म्यांमार बॉर्डर दे नेड़े होया, और इस सारे च उन्होंने जिहड़ा फायरिंग भी की स्मॉल आर्म्स नाल ग्रनेड्स का भी इस्तेमाल किया, और दूसरा इस दे उत्ते लंबा चौड़ा जिहड़ा उन्होंने अपनी कवरेज दिती है, सारा मीडिया शहीदां नूं श्रद्धांजलि दे रहा है। मैनूं लगता है भी चीन ने म्यांमार कार्ड तो उन्होंने कहा भी हुण कल्ला नेपाल नहीं जा इधरों नहीं है, हुण तुहानूं म्यांमार वाले पास्यों भी असीं जवाब दे रहे हैं। और एक पार्ट जिहड़ा इस सारे च बाबरी मस्जिद ढाई इन्होंने उन्हूं हुण बिल्कुल मंदिर कह के जिवें उह सारे दा इन्हां दी लाइन है उसनूं प्रोपेगेट करन दी, उहदा छोटा जिहा रिएक्शन हालां मैनूं नहीं लगदा इह गल अगे जाएगी। कुवैत दे एक प्रोमिनेंट वकील भी ने और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स दे जिहड़ा उन्हां दा एक लंबरदार भी ने, इन्हां दा नां है मिबिल अल शौरिका। इन्होंने अज ट्वीट किया क्योंकि मुस्लिम मिरर दी खबर है, और इन्हां दा ट्वीट जिहड़ा है उहदे च उन्होंने कहा कि मुस्लिम्स ऑफ इंडिया आर नॉट अलोन, बाबरी मस्जिद लाइक मस्जिद अल अक्सा बिलोंग्स टू एवरी मुस्लिम ऑन द प्लैनेट, द उमा वॉन्ट्स स्टे साइलेंट अंटिल जस्टिस इज डन एंड बाबरी मस्जिद इज रिकंस्ट्रक्टेड एट द साइट वेयर इट वॉज इलीगली डिमोलिश्ड, आई स्टैंड फॉर जस्टिस। सो ये उन्होंने कहा कि भाई ये साडे लई हर मुसलमान लई पायस है, और असी उत्थे दोबारा मस्जिद ही देखना चाहते हैं। और उहदे च उन्होंने भारत का जिहड़ा मुस्लिम परसनल लॉ बोर्ड है उन्होंने उन्होंने कहा कि भाई तुसी सानू परमिशन दिओ कि ताकि असी इस केस नूं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस दे विच ले जा सकीए। ऑल इंडिया मुस्लिम परसनल लॉ बोर्ड उन्होंने कहा कि भई असी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट नॉट ICJ इंटरनेशनल, क्योंकि क्रिमिनल एक्ट है इहदे च कोई जस्टिस वाले तक ये तो क्राइम है। सो उन्होंने कहा लेकिन क्योंकि उहदे च पार्टी मुस्लिम लॉ परसनल बोर्ड सी इंडियन कोर्ट्स दे विच सुप्रीम कोर्ट तक, और कोई भी जिहड़ा कुवैत च बैठा जे करेगा भी तो वह एंटरटेन नहीं होएगी ICC दे विच इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। तो उन्होंने हालांकि क्योंकि मुस्लिम परसनल लॉ बोर्ड भी हकूमती इशारियां ते ही हुंदा है, और जो माहौल इन्होंने भारत दे विच इस वेले खौफ दा डर दा बनाया होया है उहदे थले मैनूं नहीं लगदा कि भई वह इहनूं देणगे परमिशन। पर इन्हां दे कहण नाल घट्टो घट्ट मिडल ईस्ट दे विच इस वेले चर्चा उन्हां दीआं अखबारां चल रही है, और ज्यों ज्यों 5 अगस्त दे राम मंदिर दी लाइन नूं लै के ये सैलीब्रेशन करनगे इस्लामिक जगत दे विच इस दा रिएक्शन जिहड़ा है वो क्वाइट विजिबल होएगा। और देखण वाली गल ये है कि भी अल्टीमेटली बाणीए दी पॉकेट नूं किवें हर्ट करदे ने। सो कुल मिला के ये जिहड़ी सिचुएशन है आने वाले दिनां च, क्योंकि अगले 15 अगस्त तो बाद तक भी मैं तो इसनों अगस्त का महीना ही कह सकता
कि कुछ ना कुछ ये रिज रहे ये भावे कोई दहशतगर्दी का एक्ट करवाणगे पुलवामा स्टाइल बिल्कुल क्योंकि जो हुण पुलवामा का देखिए पिक्चर सारी क्लीयर है कि किवें दविंदर सिंह नां दा बंदा है जिहड़ा उत्थे डीएसपी लगा सी अजीत डोवल का खासम काज बाद चो सामने भी आ गया पुलवामा का कराया फिर उहदी आड़ च बालाकोट का ड्रामा किया फिर उन्होंने बेचिया सारे और जिस किस्म की इन्हों की ह्यूमिलेशन या फेलियर हुण चल रही है इन्हों इस किस्म के किसी ड्रामे की लोड़ है लेकिन मेरा ख्याल है भी जे इस बार इन्होंने कोई दिलवधी की तो हुण कल्ला फिर पाकिस्तान नहीं होएगा जिहड़ा अपने आप नूं डिफेंड कर रहा होएगा चीन क्योंकि चीन के भारत एंबेसडर ने अज फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने कहा कि भाई तुसीं बाज आओ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਉਹ ਕੰਮ ਸੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ 15-16 June ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਚ ਟਾਈਜ਼ ਵਿਦ ਇੰਡੀਆ ਫ੍ਰੈਜਲ ਨੀਡ ਟੂ ਅਵੋਇਡ ਕਨਫਰੰਟੇਸ਼ਨ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਪੋਲਾਈਟ ਸਟਾਈਲ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਰਨਿੰਗ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਐਂਬੈਸਡਰ ਟੂ ਇੰਡੀਆ ਸੁਨ ਵੀ ਡੋਂਗ ਔਨ ਥਰਸਡੇ ਕੰਪੇਅਰਡ ਇੰਡੀਆ ਚਾਈਨਾ ਟਾਈਜ਼ ਟੂ ਗਲਾਸ ਐਂਡ ਸੈਡ ਨੀਦਰ ਸਾਈਡ ਵਾਂਟਡ ਦਾ ਗਲਵਾਨ ਵੈਲੀ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਟੂ ਹੈਪਨ ਪਰ ਬਟ ਦਾ ਇਨਵੋਇਸ ਸਟਕ ਟੂ ਦਾ ਸਟੈਂਡ that Indian troops were to blame for having adopted an aggressive stance on the line of actual control since April this year. Aur unhone webinar jehda organized by Institute of Chinese Study che kiya ki inna da hi kaam hai kya ye relationship glass warg hai aur eh Bharat ne dekhna hai ki bhi eh jehdiyan fragile ties ne inna nu puri taur te tuttan to kiven bachana hai aur naal di naal kyunki Chin ne ta bilkul clear kita hai bhi eh tuhada kaam hai aur hun जे इस बार इन्होंने इस किस्म की कोई ड्रामेबाजी करके पाकिस्तान नू सॉफ्ट टारगेट समझदे हैं कोई दिलवधी की तो मेरा ख्याल है भी ऐतकी चीन इन्हों मुआफ नहीं करेगा और उन्होंने भी जोड़ा जवाबी फौजी कार्रवाई के रूप से इन्हों जवाब मिलेगा ये इस तरह जापते जी डॉक्टर साहब मैं चाहूँगी कि हम तुम करोना अपडेट भी साढ़े दर्शकों साझी कर दो देखो कुल जड़ा दुनिया दे विच इस वेले केसिस ने 17,352,061 ने और कुल मौतां 673,354 ने अमरीका दे विच 4,613,251 टोटल केसिस ने और 1,54,781 डेथ्स ने भारत जड़ा तीसरे नंबर ते है और तेजी नाल केस रोज रिपोर्ट हो रहे हैं इस वे बड़ी तेजी नाल फैला है 1,639,350 टोटल केस ने वैसे अयोध्या दे विच जड़े पंडित ने पंडितों का ग्रुप है एक जिन्हें वो नीह पत्थर रखन 5 अगस्त उन्होंने भी एक नू हो गया उत्थे 15-20 जिहड़े उन्हां दी पुलसीआं ने उन्हां नू भी करोना हो गया तो चलो नाल पूजा च करोना देवी दी भी पूजा कर लैणगे और 5,924 जिहड़ियां ने उन्हां दी 35,786 टोटल डैथ्स ने पाकिस्तान जिहड़ा 12वें नंबर ते चल रहा है 2,77,402 टोटल केसिस ने और 5,924 डैथ्स ने सो ये करोना अपडेट जी डॉक्टर साहब तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया तुसीं पहले सैगमेंट दे विच अपने विचार साडे दर्शकों नाल सांझे कीते ने सो इत्थे लैणे आ ब्रेक पर ब्रेक लैण तों पहलां असीं अपने दर्शकों ते स्रोतियां नूं अपील ते बेनती करदी व्यूअर्स जिस तरह कि तुसीं जाणदे हो कि TV84 हक सच इंसाफ दी जो आवाज़ है उस नूं बुलंद कर रहा है जे तुसीं चाहुंदे हो कि इह आवाज़ इस तरह ही बुलंद रहे सो असीं चाहवांगे कि तुसीं TV84 दी वध तों वध माइक सहायता करो तुसीं अपनी माइक सहायता साडी वैबसाइट TV84.TV ते जा के पेपल दी वरतों करके वन टाइम डोनेट कर सकते हो मंथली डोनेट भी कर सकते हो तुसी TV84 दे नाम ते चैक बना के सानू मेल कर सकते हो साडे इस पते ते 36-0137 लॉन्ग आइलैंड सिटी न्यूयॉर्क 11101 USA जां फिर तुसी सानू फोन राहीं संपर्क कर सकते हो साडे फोन नंबर ते 5164060694 थैंक यू सो मच व्यूअर्स विचारां दा सिलसिला इस तरह चलदा रहेगा मिलदे हां छोटे जे ब्रेक तों बाद